3 दिन से टीनू नहीं आया। लव बर्ड्स ने चिल्ला चिल्ला के रो रो के बुरा हाल कर दिया। अब जब तीसरे दिन आया ना, प्यार देखिए इनका, कैसे पक्षी पहचानते हैं इंसान की आंखों में प्यार को, इंसान की सूरत को। आंखें छलक आई हमारी, पक्षियों से प्यार कीजिए। जब हमने ग्रुप में शेयर किया ये वाला वीडियो, लोग पता है क्या बोले कि टीनू की शक्ल बिल्कुल पिचाई से मिलती है। एंजॉय कीजिए आप भी, और पक्षियों को प्यार जरूर कीजिए। ये टटोलते हैं, ये तलाशते हैं इंसान की आंखों में।